بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة آل عمران آیت نمبر 96-97 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ فِيهِ آیَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَقَامُ إِبْرَاهِيمَ وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ صدق اللہ العظیم اِنَّا بے شک اولا پہلا بیتن گھر وضیہ بنایا گیا لِلنَّاسِ لوگوں کے لیے لَلَّذِي وہ جو یقیناً وہ جو ببکہ تھا مکہ میں مبارکن بابرکت ہے وہدن اور ہدایت ہے للعالمین دنیا والوں کے لیے تمام جہانوں کے لیے فی ہی اس میں آیاتن نشانیاں ہیں بیناتن واضح مقام و مقام ابراہیم مقام ابراہیم وَمَنْ دَخَلَهُ وَا اور مَنْ جو داخلہ داخل ہوا ہو اس میں کانا ہو گیا آمنہ امن میں وَلِلَّهِ اور اللہ کے لیے عَلَى النَّاسِ لوگوں پر حِجُّ الْبَيْتِ بیت اللہ کا حج مَنْ جو استطاعَ جو استطاعت رکھے اِلَيْهِ اس کی طرف سبیلہ راستے کی وَمَنْ كَفَرَ وہ اور من جو کافرہ جس نے کفر کیا جو کافر ہوا جس نے انکار کیا فَإِنَّ اللَّهَ فَاپَسْ إِنَّا بے شک اللہ غنیٌ غنی ہے بے نیاز ہے بہت بے نیاز ہے ان سے ان العالمین تمام جہانوں سے صدق اللہ العظیم اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لِلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ بے شک جو پہلا گھر اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا لوگوں کے لیے یعنی لوگوں کی عبادت کرنے کے لیے تو وہ مکہ میں تھا جو بابرکت گھر تھا اور اس میں ہدایت تھی تمام جہان والوں کے لیے تمام جہانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو عبادت گاہ مقرر کی تھی سب سے پہلے وہ مکہ میں تھی بیت اللہ شریف مسجد الحرام جہاں ہے آج کل تو آیت کے پس منظر یہ ہے کہ یہودی جو تھے وہ مسلمانوں کو کہتے تھے کہ ہمارا جو قبلہ ہے بیت المقدس وہ کیوں ہٹا کے خانہ کعبہ کو کیوں قبلہ بنا دیا گیا آپ کو یاد ہے نا سورہ بقرہ میں ہم نے تحویل قبلہ کا واقعہ پڑھا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے پھر لوگوں نے یہودیوں نے مسلمانوں کو طعنے دینے شروع کر دیئے کہ لو جی دین تو نہیں آیا لیکن قبلہ ہمارا استعمال کر رہے ہیں تو اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بڑا تنگ پڑتا تھا تو اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے اور نیت اور ان کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے مرضی سے اللہ پاک نے قبلہ جو تھا وہ اس کا رخ چینج کر دیا تھا پھر اللہ پاک نے حکم دیا تھا کہ مسجد الحرام کی طرف منہ کر لو تم جہاں کہیں بھی ہو مسجد الحرام کی طرف رخ کر لو مطلب یہ کہ اب خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے عبادت کیا کرو تو یہاں پہ بھی ان یہودیوں کے اس اعتراض کا جواب ہے جو وہ بعد میں یہ اعتراض کرنے لگے کہ بیت المقدس کو ہٹا کے بیت الحرام کو خانہ کعبہ کو کیوں قبلہ بنا دیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قبلہ تو شروع سے قبلہ ہے وہ تو بعد میں اللہ تعالیٰ نے کسی مصلحت کے تحت مسلمانوں کو ادھر رخ کر کے عبادت کرنے کا حکم دیا تھا لیکن خانہ کعبہ جو ہے وہ تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قبلہ ہے قبلہ اول ہے حضرت آدم علیہ السلام نے پہلے بنیاد رکھی تھی سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تو مسلمانوں کی عبادت گاہ جو ہے اصل میں وہی ہے اور تمام جہان والوں کے لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ وہی ایک مبارک جگہ ہے وہیں سے لوگوں کو ہدایت ملتی ہے آپ نے نوٹ کیا ہوا کہ لوگ جب دنیا میں عیش و آرام میں غفلت میں پڑے ہوتے ہیں تو جب اللہ پاک انہیں حج کا موقع دیتے ہیں جب حج کر کے آتے ہیں تو ان کا مزاج ہی بدلا ہوا ہوتا ہے ان لوگوں کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی ہدایت آتی ہے
बहुत से लोगों हमारे मुशाहदे में आते हैं कि जो वहाँ से आके बिल्कुल चेंज हो जाते हैं, अल्लाह वाले बन के आते हैं वहाँ से। अल्लाह सबको तौफीक दे। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ी ही आयातुन बय्यिनात, इसमें वाज़ह निशानियाँ हैं। आपको पता, जब हज करने जाते हैं वहाँ आबे जमजम पीते हैं सब, और आबे जमजम ले के भी आते हैं, तो ये कितनी बड़ी निशानी है आबे जमजम। सफ़ा मरवा बड़ी निशानियाँ हैं, जहाँ हज़रत बीबी हाजरा जो थी उन्होंने सही की थी। और जमजम का कुआं जो है वो भी एक मौजा है, जो सदियों से आज तक वैसे ही चला आ रहा है, उसमें कोई कमी वाक़ नहीं हुई। फिर जो हाजी जो हैं वो शैतान को कंकर मारते हैं, रमी जमार करते हैं, तो वो जो कंकर ढेरों जमा हो जाते हैं वो गायब हो जाते हैं वहाँ से अगले दिन। तो कहते हैं कि वो फरिश्ते उठा के ले जाते हैं, इनका हज कबूल होता है ना, उनके कंकर जो हैं वो फरिश्ते उठा के ले जाते हैं, और जिनका हज कबूल नहीं होता उनके पत्थर वहीं पे पड़े रह जाते हैं। तो बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं वहाँ पे। तो उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसमें आयातुन बय्यिनात है, निशानियाँ हैं वाज़े, और मकाम इब्राहीम है। मकाम इब्राहीम, मकाम इब्राहीम है, मकाम इब्राहीम वो जगह है जहाँ पे वो पत्थर रखा हुआ है जिसमें जिसके ऊपर खड़े हो गए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर नौ की थी। तो उस जगह को अल्लाह ताला ने एक निशानी बनाया, और हज़रत इब्राहीम मकाम इब्राहीम पे नफल पढ़ने का हुक्म दिया गया है, और नफल पढ़े जाते हैं वहाँ। फिर फरमाया वमन दाखला हो काना आमिना, जो कोई खाना काबा में दाखिल हो जाता है मस्जिदुल हराम में वो अमन में आ जाता है। अब वहाँ पे ज़ाहिर है वो मस्जिद है, मस्जिद के अंदर खून खराबा वैसे ही हराम है, लड़ाई झगड़ा गाली गलौज और हज के दिनों में ख़ास तौर पे ये सब चीज़ें हराम हैं, लेकिन वहाँ पे जो दुश्मन होते हैं शदीद दुश्मन, वो भी एक दूसरे को बुरी नज़र से नहीं देखते। खाना काबा में जाके सब कुदरती एक दूसरे का एहतराम दिल में पैदा हो जाता है, और दुश्मनियाँ भूल के इंसान एक अल्लाह की इबादत में लग जाता है। तो वो अमन की जगह, जाए अमन करार दिया गया खाना काबा को अल्लाह ताला की तरफ से। वलिल्लाहि अलन्नासी हिज्जुल बैती मन इस्तता अलैहि सबीला, और अल्लाह ताला ने लोगों पर बैतुल्ला का हज फ़र्ज़ किया है जिन पर वहाँ जाने की इस्तात रख, जो वहाँ जाने की इस्तात रखते हैं। अब यहाँ पे जो इस्लाम का पांचवा रुकन है उसका जिक्र किया गया, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि बुनिया इस्लाम वला खमसिन शहादा, इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर रखी गई है। तो किन पांच चीज़ों पर रखी गई है? अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही देना, नमाज कायम करना, ज़कात देना, रोज़े रखना, और बैतुल्लाह का हज करना। तो हज, फिर साथ अल्लाह ताला ने यह भी वजाहत फरमा दी कि हज हर एक पर फ़र्ज़ नहीं है, ना ही हर साल फ़र्ज़ है। वो याद है ना वाकया, जब हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे थे लोगों को हज के बारे में, हज की फर्जियत के बारे में, तो एक सहाबी उठे तो कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हज हर साल फ़र्ज़ है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं हाँ कह देता तो तुम मुशक्क़त में पड़ जाते, इसलिए गैर ज़रूरी सवालात करने से मना किया गया। तो ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है, लेकिन वो भी उस पे जो इस्तात रखता हो। इस्तात में अब हर तरह की इस्तात आ जाती है, जिस्मानी इस्तात भी आ जाती है, माली इस्तात भी आ जाती है, यानी इंसान सेहतमंद भी हो और उसके पास इतने पैसे भी हों कि वो घर वालों के लिए भी कुछ अच्छा अपना सही गुजारे के लिए छोड़ के जाए, और ख़ुद भी वहाँ खाने पीने रहने के सारे इंतज़ाम खुद से करे, ना ही कर्ज़ मांगे और ना ही लोगों से मांगता फिरे। तो इज्जत से हज करना चाहिए, अगर आपकी इस्तात है तो आप करो, क्योंकि अल्लाह ताला ने ज़बरदस्ती नहीं की। जैसे नमाज फ़र्ज़ है हर एक पे, बीमार पे भी फ़र्ज़ है, लेकिन हज नहीं इस तरह। हज के लिए अल्लाह ताला ने इस्तात का होना लाजमी करार दिया कि अगर आप इस्तात रखते हैं, ख़र्चा पूरा आपके पास है सहूलत से, सेहत के साथ अगर हज कर सकते हैं तो फिर करें। और दूसरे ये कि बच्चे पे, नाबालिग पे और बीमार पे हज फ़र्ज़ ही नहीं है। सेहतमंद होना चाहिए, बालिग होना चाहिए, मुसलमान होना चाहिए, और ये कि इस्तात रखता हो, माली इस्तात भी रखता हो, फिर हज फ़र्ज़ है।
तो इसलिए इतना फिक्रमंद नहीं होना चाहिए इस बारे में, जैसे अक्सर हम देखते हैं कि लोग मांग तांग के कर्ज उठा के मुश्किलात से हज करने जाते हैं, तो इसकी ज़रूरत नहीं है कि अपने आप को इतनी मुश्किल में डाला जाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने दीन में कोई तंगी नहीं रखी। अल्लाह ताला ने एक ही दफ़ा फ़र्ज़ किया है हर ज़िंदगी में, वो भी इस्तेताअत के साथ। ये अल्लाह की बड़ी रहमत है तमाम मुसलमानों पर। वमन कफ़रा फ़इन्नल्लाहा गनीयुन लिल आलमीन, और जिसने कुफर किया बस बेशक अल्लाह ताला तमाम जहानों से बेनियाज है। यानी अल्लाह ताला को तो किसी नेकी की ज़रूरत नहीं है ना, नेकी की ज़रूरत तो हमें है। हम जो भी करते हैं अल्लाह के लिए, वो असल में हम अपने लिए करते हैं। अगर हम नमाज़ पढ़ते हैं तो अपनी आख़रत सही करने के लिए, इसी तरह हज करने जाते हैं तो अपनी आख़रत सही करने के लिए। तो इनकार करने का मतलब, यहाँ काफ़रा का मतलब जो है वो काफिर नहीं है, बल्कि मुसलमान जो साहब इस्तेताअत हैं, साहब हैसियत हैं, फिर भी हज नहीं करते, इस तरफ तवज्जो ही नहीं जाती, दुनियादारी में पड़े हुए हैं। तो ऐसे लोगों के लिए हुक्म आया कि जिस किसी ने इनकार किया, तो अल्लाह ताला तो बेनियाज है, गनी अनिल आलमीन, उसको तो ज़रूरत नहीं है, हमें ज़रूरत है कि हम उसको खुश करके इस दुनिया से जाएं। अल्लाह पाक सबको तौफीक दे, हज करने की भी अल्लाह पाक सबको तौफीक दे, अपनी नीयतें दुरुस्त रखने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता व अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह हाफिज़।